यह दादी और कबूतर दोनों इस ट्रेन की पटरी पर एक आम के पेड़ को लगाते हैं। फिर उसी आम के पेड़ पर पानी को डालते हैं। अब धीरे धीरे आम बड़ा होने लगता है और उसमें बहुत सारे आम लगने लगते हैं। फिर दादी पेड़ से आमों को तोड़कर बाजार में बेचने ले जाती है। लेकिन तभी अचानक से एक ट्रेन आ जाती है और कबूतर ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है। लेकिन ट्रेन तेजी से आम के पेड़ से टकरा जाती है और आम का पेड़ टूटकर बिखर जाता है। फिर कबूतर बहुत रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।